ऑल, आप लोगों को पता है ये ब्रिज कौन सा है? दिस इज़ द फेमस पंबन रेलवे ब्रिज। इस ब्रिज का खासियत ये है कि 2.06 किलोमीटर तक बना हुआ समुंदर के ऊपर लॉन्ग रेलवे ब्रिज है जो कनेक्ट करता है रामेश्वरम आइलैंड को इंडियन मेनलैंड से। हमारा तो बहुत मन था इस ब्रिज के ऊपर से ट्रेन से जाने का, बट अनलकीली हमारा ट्रेन कैंसिल हो गया था ड्यू टू मेंटेनेंस। तो क्या करें, बट हम लोग इस ब्रिज के आसपास का समुंदर का व्यू देख के तो रियली फील वेरी हैप्पी।